Hello everyone, we are back. There was some technical glitch and I hope that Corona had nothing to do with it. Hello Robbie, hello you guys. I'm Prashant again from Elite Weddings and we are here at Quarantunes by 7 Entertainment and in association with PokerBaji.com. Hello Robbie. Here we wait for Jerry, I guess. He'll be joining us at any moment. Alright. So, we were in middle of a discussion with the celebrity magician, young celebrity magician Jerry, and we were discussing how difficult times these are, and this small tiny organism has brought the entire world on its knees, and now we were in the middle of this discussion with Jerry that how he started and how he started his career as a professional magician. So he started first as an amateur and then he got into this professional, made it a career. Now this discussion goes forward with the questions that I had some noted down, some questions for Jerry, and I am thinking that Jerry is having some issues joining us. So guys, you tell me how you guys are doing in these difficult times of Corona. I'm assuming that everybody is affected, whether it's a salary class, service class or businessman, big or small, everyone is affected, and these are difficult times. What all I can say is like this, this shall too pass, and all we need to do is like keep our cool and just stay inside for now, because that's in the interest of everybody. We go out, Corona will come in. So let's not go out, stay indoors, and time pass karne ka kya hai bhai ki abhi we can start preparing for the time. Should khatam to nahi hai, ye corona khatam hoga, cheeze fir se open hongi, and cheeze fir se open hongi aur market fir se khulega, sabke liye khulega. Ye mushkil waqt ka ghadi zarur hai, lekin bhai seedhi se baat ye hai, jaan hai to jahan hai. Agar बाकी किसी चीज का कोई पॉइंट नहीं, राइट? सो नाउ जो जेरी इज ज्वाइनिंग अस, तो जान बचाइए, बाकी सारे काम होते रहेंगे, ठीक है? एंड टाइम पास करने के लिए हम लोग बैठे हैं आपके लिए. अभी जेरी इज ज्वाइनिंग अस प्रीटी सून, एंड फिर जेरी से साथ में हम अपना डिस्कशन कंटिन्यू करेंगे, जिसमें कि वो बताएंगे कि भाई कि उन्होंने कैसे शुरू किया, फिर कुछ ट्रिक्स उन्होंने दिखाई. उन्होंने एक टिश्यू पेपर को जला के और सैनिटाइजर बना दिया, तो अभी जो जेरी के पड़ोसियों को और तो मेरे ख्याल से सैनिटाइजर की कमी रहने वाले है नहीं, एंड आई रियली विश दैट इट वॉज प्रैक्टिकली पॉसिबल दैट ही कुड like burn a tissue paper and create a sanitizer out of it, and that there will not be any trouble, at least not in India, right? So I think we have some issue with connecting with Jerry, but yeah, it was great time with everyone. All I really appreciate you guys joining us here on this Quarantunes, and Jerry was with us for a short while, and this Quarantunes is an initiative by 7 Entertainment, and I really admire and appreciate you guys at 7 Entertainment, and this again it was sponsored by this PokerBaji.com, which again can be a great tool to pass time. Well, yeah, poker. Actually, I'm trying to learn.
पोकर का शौक कौन कौन रखता है भाई? लगता है बड़े कम लोग रख रहे हैं। पोकर का शौक तो देखिए ऐसी चीज है कि क्रिएट भी किया जा सकता है, राइट? तो एटलीस्ट ट्राई करने में क्या हर्ज, हो सकता है जम जाए, राइट? ऋतुराज साहब हमारे साथ में हैं। ऋतुराज साहब, थैंक यू वेरी मच ऋतुराज साहब ज्वाइन करने के लिए। एंड ऋतुराज साहब को तो कौन नहीं जानता है, इज ए सेलिब्रिटी, हमारी इवेंट्स इंडस्ट्री के सेलिब्रिटी हैं, और इन्हीं से हम भी इन्हीं से इंस्पिरेशन लेते हैं। तो थैंक यू ऋतुराज साहब फॉर ज्वाइनिंग अस। आपका मिस कर दिया मैंने, बट मैं उसके रिकॉर्डिंग जरूर देखना चाहूंगा। मैं दिवाली पे पोकर, यस, अरे हाँ ये तो सही बात है। दिवाली पे तो पोकर दैट इज द बेस्ट फिट। दिवाली पे तो इफेक्टिवली एंड मेरे ख्याल से लीगल भी रहेगा थोड़ा बहुत जुआ खेलना, ये तो अपनी ऐतिहासिक परंपरा है, राइट? सो वेल जस्ट टू शेयर विद यू गाइस माय एक्सपीरियंसेस अबाउट आर इंडस्ट्री, कोरोना ने सबको अफेक्ट किया है, विच इज ट्रू। वी आर इन टू इवेंट मैनेजमेंट, वी आर इन टू वेडिंग प्लानिंग एट एलीट वेडिंग्स इंडिया, एंड वी हैव आर होटल्स ऑल्सो। सो एंटायर होटल्स, हॉस्पिटैलिटी, इवेंट्स इंडस्ट्री, टूरिज्म एंड ट्रेवल एंड टूरिज्म इंडस्ट्री, एवरी इट इज रियली रियली बैडली हिट। ऑल दो दिस इज नॉट द ओनली इंडस्ट्री, एंड ऑल इंडस्ट्रीज across all sectors are badly affected, and because then the businesses are affected, so obviously for that reason, for obvious reasons, the people, all the people, all the stakeholders associated with those organizations will be affected. So that's pretty much situation. And well, the point is, like I was having a discussion with a senior person from our events industry. ही टोल्ड मी यार कि अभी टेंशन लेके कोई फायदा नहीं है, घर पे रहें, और क्योंकि टेंशन लेके उसका कोई सॉल्यूशन नहीं, घर पे रहें, जो होना है जो सबके साथ होगा वही हमारे साथ भी होगा। तो मैं ऑल्दो आई मीन हाउ आई मीन आई टू सम एक्सटेंट आई एग्री विद हिम, क्योंकि ऐसे कुछ नहीं कर सकते, दैट ऑर्गेनिज्म इज सो टाइनी, एंड द एक्सपर्ट्स जो कर सकते हैं वो कर रहे हैं, लाइक दो साइंटिस्ट, दोज फार्मा कंपनीज एंड द सिस्टम, द गवर्नमेंट ऑफिशियल्स, एवरीबडी इज डूइंग देयर बिट, एंड इट इज रियली अमेजिंग हाउ सक्सेसफुली दोज गाइज हैव पुल्ड इट, दोज गाइज हैव बीन एबल टू कंटेन इट सो फार। एंड ऑलराइट, आई विल आई वुड लाइक टू शेयर विद यू सम ऑफ आर एक्सपीरियंसेस, राइट? वी डिड वन वेडिंग इन जयपुर, एंड आई गॉट ए कॉल फ्रॉम द क्लाइंट, फ्रॉम द ग्रूम हिमसेल्फ एक्चुअली। सो आई थिंक जेरी इज गोना ज्वाइन अस। सो वी डिड दिस वेडिंग इन जयपुर, एंड द क्लाइंट Okay, या जेरी इज some बैक। trouble हेलो with the जेरी, issues, sir. वेलकम। So sorry, I don't know what या exactly was मैम, happening during the time. एंड आई रियली होप कि दिस टाइम थिंग्स आर ओके। This time I also hope the same that the things are okay, sir. You can see या me clearly, sir. Everyone else can see as well. आई कैन सी यू क्लियरली, एंड नाउ लेट अदर्स से इफ दे आर ओके। Okay, that's great, या that's great. So where were we, sir? Right. So you were telling me that how you started your career, or how from the just from the bottom, from the scratch, how did you start with this magician's thing? From the bottom stretch, sir, actually, I never had this
support or money to start the magic. Actually, magic needs some quite good investment as well. So at that time, I was not having that good financial condition and all. So I started working in a shop for maybe you can say a rental clothes shop. So I started working on a rental clothes shop and started earning money from there at the age of 17, I think 16 or 17, I started working. Yes, that's pretty early. Can you hear me, sir? Yeah, that's pretty early. 16, 17 is very young to start. Hello. Yeah, 16, 17 is very young to start. Can you hear me, Jerry? Hello. Jerry, can you hear me now? Jerry is having some issues, I think. Again, I really, really wish that this corona does not have anything to do with it. Otherwise, I'm gonna be really pissed. Well, all right. So, all right, then I'll continue with my story. So, this is, I was just sitting at my home while I was playing with my little daughter. And then I got this a call from this client, and he rang me. At that time, I was in Agra, and the client was in Jaipur. He rang me, and he said that it was urgent. And I asked him a few questions. So then I was sure that this guy was serious. And it was going to be a good wedding. They had a decent budget also. And the guy was sorted. He also had studied in London, where I was also there. So then, so he rang me. He wanted me to be there in Jaipur urgently. And in next 4 hours, I was in Jaipur. Now really, I really think some, for sure, some magic is going on, sir. The greatest magic I've ever seen in the quarantine. This show, this interview is supposed to be more about you. Now it is becoming more about me. Yeah. So Jerry, now you can hear me. Yes, yes. Jerry, so you can hear me now, right? I can hear you, but some connection problem is I cannot see your video and I cannot hear you properly. Well, then, agar is bar gadbad hua na, to main tumhe chumanta karne wala hu abhi. Hello. Yeah, okay now, this time. I cannot hear you, sir. Oh, man. Sorry, guys. There have been some technical issues while connecting, while having connecting with Jerry. Jerry, and agar ye theek nahi hota hai, toh phir main Jerry ko chumantar karne wala hu. Then we will continue with our stories telling. Yeah. Hello. Hello, you guys. All right. So so that was, I was telling you about the story in Jaipur. So what happened was like, this guy, the client, he wanted me then and there. I mean, that day itself, he rang me, Prashantji, I've heard about you. We've heard that you do good work, but I won't, but I mean, urgent, I'm in a hurry and I need you urgently today in Jaipur. And I was there in next 4 hours. Yeah, next, the fourth hour, I was in his office in Jaipur. And then we had a discussion. So he
he told me that so many people were after him, right? He had a discussion with so many people. So Jerry, let me finish a story that I was sharing with the with our. Yes. Sure, sir. I would love to. It's about a wedding that we did in Jaipur, and it was a good wedding that, and we have won an award for that wedding. We won, and that we received one award from Rituraj Khanna Saab. He has also joined us in this live video. So well, then the client, I was facing the client. He called me within 4 hours. I was sitting in front of him. And then he told me some of his expectations, that he wanted something unique, something different, something people have not seen before, something like that. And then I had a few things in my mind, which we worked for some other clients. So because it was the first meeting with that client, so I had to tell him something which I already had in my mind, right? So I took him to the ground where the event was supposed to happen. And I tried to give him an imagination. Right, we will create something like this here, that, we will create a stage, a magnificent, very high passage here. We'll create a magnificent height for the stage also. So he liked the idea. So, and the thing is that, in my opinion, we should not try to fool anybody, because nobody is fool. You can try, obviously, and you can play with them for a bit. Not forever. Obviously. People will sooner or later they will always do. कोई घास नहीं खाता है. तो वो नहीं कोशिश करना चाहिए. Business को का एक सही तरीका है. Right, right. तो एक ही तरीका है business को करना. By the way, even I used to do events in my struggling period. So before a magician, sir, I was an event manager before. So I've done each and every volunteering as well. अच्छा हुआ तुमने अपना field change कर लिया तुमने. I very well know that how it goes, sir. Trust me. Yeah. So that wedding, I mean, that in that one meeting, I could what all I did was trust building. That's how it should start. Building 100%, trust, sir. Trust the client. Trust is everything, sir. जो client आपको बुला रहा है, उसने आपके बारे में कुछ सुन रखा है. कुछ तो अच्छा सुन रखा है उसके उसने कुछ अच्छा देख रखा है, तभी वो आपको तो अभी वो आप पे भरोसा करके पैसे भी लगा रहा है. एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली. शादी उसकी एक ही बार होनी है, और शादी में लोगों के अरमान निकलते हैं, और इमोशन. इट्स रियली बैड. अभी बहुत सारे इंस्टेंसेस हुए हैं दिल्ली में, जो जिसमें कि कुछ लोगों ने क्लाइंट्स के साथ में डिच किया. कभी कभी क्लाइंट्स भी टच करते हैं. दैट्स सो सैड. यस सर. शादी एक पवित्र बंधन है, रियली इज होली. वो लाइफ का है सर. सर आज के बाद में क्या है मुझे नहीं पता है, लेकिन एटलीस्ट लाइफ का तो पूरे का ही. सर आई हैव सीन मेनी क्लाइंट्स, नॉट द क्लाइंट्स बट हु आर द वेंडर्स एंड ऑल, दे हैव डिच्ड एट द लास्ट मोमेंट, द वेरी लास्ट मोमेंट सर, एट द वेरी लास्ट मोमेंट दे हैव डिच्ड. And sometimes right. They even demand for the extra money. I've seen it. Well, it's very bad, sir. So Jerry, since we are back, so I would request you to do that magic trick again, please. The sanitizer. Yeah. Now guys, so Jerry is going to create sanitizer out of a paper. So if किसी को sanitizer कम पड़ रहा हो, तो go Jerry, go collect from Jerry. No, it's basically, sir, it's not actually, it doesn't come out of the paper. If you see it carefully, how does it come out? I'll tell you, sir. It's actually a piece of paper which is getting burnt. I'll tell you, sir. The moment it gets burns, it comes out like this, sir. It comes out of the heat, sir. From the fire. It looks like a phoenix to me, like a rise. This sanitizer rises from the ashes. Great. So Jerry, we'll continue with the discussion. And so tell me one thing. How did your family react to you making this a career? Sir, they reacted like, they still react in the same manner. So the only thing they always tell us is, tell me, is, teri shaadi kaise hogi? Hum tere rishte ke biodata mein ye likhenge ki tu jadugar hai karke. So
आई डिडंट हैड फैमिली सपोर्ट, स्टिल आई डोंट हैव दैट ग्रेट फैमिली सपोर्ट टिल नाउ. ठीक है, दे आर ओके राइट नाउ कि ठीक है आई एम डूइंग मैजिक, बट दे आर नॉट कन्विंस्ड वेल इनफ. सो दे आर लाइक कि कब तक करेगा तू, जरूर करवा दूंगा. मैं आधा काम तुमने कर दिया, आधा काम मैं करता हूँ तुम्हारा, डोंट वरी. 100% सर. ऑलराइट. अच्छा एक चीज बताएं, हाउ डू यू हैव अ गुरु, हाउ डिड यू लर्न इट? बेसिकली सर आई हैव लर्न इट फ्रॉम बुक्स एंड डीवीडीज, बट जैसे कि सर मैंने आपके साथ पहले भी शेयर किया था कि जो अश्वम करके एक मजिशियन है, सो बेसिकली ही गाइडेड मी विथ मेनी ऑफ द थिंग्स. मतलब जहां पे भी मैं अटका ही वॉज द वन हू हेल्प मी. सो अश्वम थरथर है उनका नाम है, एंड अ वेरी डिसेंट एंड अ वेरी स्वीट गाय एंड अ वेरी ग्रेट मजिशियन एज वेल सर. Great that you give credit. It's really good. Yeah. So keep up the good work, right? So अच्छा एक चीज बताओ मेरे को, जैसे magicians रियाज करते हैं, right? जो sorry musicians, जो singers हैं, वो घंटों रियाज करते हैं, सुर उनके सेट हैं, कि भाई ये 7 सुर हैं और उन 7 सुरों के बेस पर वो अपने वो करते हैं. क्या मैजिक का भी कोई सुर टाइप की कोई चीज होती है कि इन्हीं चीजों को सेट चीजें इन्हीं के ऊपर प्ले होना, या फिर मैजिक के सामने में एक रूटीन होता है सर, और बाकी तो सर ये उंगलियों का कमाल होता है. अच्छा जी सर, मतलब तो आप सर एवरी टाइम प्रैक्टिस करना पड़ता है, आप बिलीव नहीं करेंगे, मैजिशियन इज नेवर एम्प्टी हैंडेड. आई विल टेल यू हाउ. मतलब जैसे कि अगर सर मैजिशियन इज नेवर एम्प्टी हैंडेड, इफ आई विल टेक माय हैंड इफ आई विल ब्लो इट एग्जैक्टली अ कॉइन कम्स आउट व्हिच फेल्स डाउन एज वेल सर. सो अ मैजिशियन इज नेवर एम्प्टी हैंडेड बेसिकली सर. तो तुम्हारी सही बात है, तुम्हारी शादी होने में दिक्कत आने वाली है, क्योंकि तुम्हारी पत्नी को वो पता नहीं रहेगा कब कहाँ पैसे क्या निकलने वाला क्या सर, होने वाला. आप विश्वास नहीं करेंगे सर, मैंने तो सर अपनी पत्नी के लिए ऐसा डंडा भी लेके रखा है सर कि कभी भी. ओह माय गॉड. अरे भाई तुमने तो यार शुरुआत में डंडा दिखा दिया, अभी ये वीडियो देखने के जिसने देख लिया वो तो उसमें से तो कोई लड़की आने वाली है नहीं अभी तुम्हारे लिए. नहीं नहीं सर, वो डंडा गायब करने का भी मैजिक है हमारे पास, सो वी कैन डू. वी आर ऑलवेज एम्प्टी हैंडेड. नाउ प्रेरणा इज वाचिंग यू, आई रियली होप दैट शी डजंट, शी टेक्स ओनली द पॉजिटिव मैसेज आउट ऑफ इट. अच्छा कोई गर्लफ्रेंड और फ्रेंड के साथ में कोई किस्सा हुआ है तुम्हारा ये मैजिक वैजिक वाला? जी सर हुआ है ना सर, एक्चुअली मैं एक रेस्टोरेंट में परफॉर्म कर रहा था और वहां पे मैं एक लड़की को मैजिक दिखा रहा था. अनफॉर्चुनेटली वो काफी इंप्रेसिवली मैजिक देख रही थी सर, मतलब आई एम डैम श्योर वो सिर्फ मैजिक से ही इंप्रेस थी, पर बेचारे उसके बॉयफ्रेंड जो था वो सर वो काफी उसने जलस फील किया था, एंड ही ऑल द वे केम बैक टू मी एंड ही वाज लाइक ब्रो आपका काम बहुत अच्छा है बट मैं एक बात बताना चाहता था. मैंने कहा हाँ सर बताइए. I really love her a lot, so आप प्लीज उनसे आगे बात मत कीजिएगा. क्या उसने नंबर ले लिया तुम्हारा? नंबर तो नहीं सर, जो बंदा था सर वो मतलब जो उनकी गर्लफ्रेंड थी she was damn impressed. अच्छा तो इसके लिए वो डर गया था, इनसिक्योर हो गया था कि भाई वो उससे बहुत प्यार करता हूँ. लड़की गई वहाँ से है? हाँ डर गया था सर. बट यार लुक उसके उसके अगर वी पुट आवरसेल्फ इन हिज शूज सो प्रोबब्ली आई डोंट नो व्हाट बट प्रोबब्ली इनसिक्योर तो नहीं होगा यार, क्योंकि अगर अगर ये जादू की ट्रिक से अगर वो जा सकती है तो जाए भाई. हाँ बराबर है, पर सर वो बंदा इतना प्यार करता था मतलब कि वो इनसिक्योर हो गया, जबकि वो आने वाली भी नहीं थी. हाँ वो आने वाली भी नहीं थी सर, शी वाज अ वेरी डिसेंट गर्ल. मैं बता मतलब अभी तो फ्रेंड्स है मेरे तो बता नहीं पाऊंगा आपको, पर शी वाज अ वेरी डिसेंट गर्ल. अगर वो देख रहे होंगे मुझे तो अभी हंस रहे होंगे सर घर बैठे बैठे, क्योंकि ऐसा हो चुका है. एंड मतलब वो बंदे को इनसिक्योरिटी थी सर काफी. कोई बात नहीं कोई बात नहीं, चलिए ठीक है. अच्छा तो एक और ट्रिक और दिखाओ यार, अगर कुछ लेके बैठे. नहीं नहीं सर लेके तो नहीं बैठे, पर टिश्यू पेपर लेके बैठा हूँ मैं बेसिकली. सो बेसिकली सर आपने ये टिश्यू पेपर तो देखा ही होगा अभी जिससे सैनिटाइजर निकला. अगर आपको याद है तो वही वही है सर. अभी कुछ नहीं निकालने की तो नहीं सोच रहा हूँ, पर सर ये टिश्यू पेपर काफी मायने में काम करता है सर. अगर ये नॉर्मल टिश्यू पेपर टेयर किया हुआ अगर आप इसको एक फोल्ड करो ब्लो करो तो ये एग्जैक्टली हवा में उड़ सकता है. ओह माय गॉड वाओ.
अरे यार अमेजिंग अमेजिंग, दिस इज रियली ग्रेट एंड क्रीपी ऑल्सो. ये अंधेरे में बैठा के अगर कुछ कर दिया ना ऐसा तो लड़की तो भाग जाएगी. भाग सर भागते हैं काफी लोग सर, मुझे आज भी याद है, मतलब एक हम लोग ने ट्रिप किया था लोनावाला का, जहाँ हमारे काफी सारे दोस्त थे, और अनफॉर्चुनेटली सर उस दिन हमारे बंगलों की लाइट चली गई थी, और मैंने सारे लेकिन फ्रेंड्स को डराया था अपने फ्रेंड्स के साथ थोड़ा मिलके, और सर काफी मजा आया था। ग्रेट ग्रेट ग्रेट. अच्छा एक चीज बताओ मेरे को, ब्लैक मैजिक और मैजिक, क्या ब्लैक मैजिक सही में कुछ एग्जिस्ट करता है कुछ? ब्लैक मैजिक इलीगल है सर, जहां तक मैंने स्टडी किया है और मैं पहुंचा हूँ, मैंने आज तक ब्लैक मैजिक जैसी कोई चीजें देखी नहीं है, एंड आई हार्डली बिलीव, क्योंकि मैं कहना नहीं चाहूंगा, पर काफी सारे अच्छे साधु बाबा भी हैं जो लोगों को काफी अच्छी राह दिखाते हैं, पर मैंने काफी सारे ऐसे अलग अलग साधुओं को भी देखा है सर, जो हम जो मैजिक करते हैं या जो स्लाइट ऑफ हैंड यूज करते हैं सर, वो उन चीजों का फायदा उठा के लोगों को ऐसा दिखाते हैं कि ब्लैक मैजिक है एंड ऑल, सो विच इज वेरी बैड। सो ब्लैक मैजिक इज बेसिकली, मेरे हिसाब से अगर मैं एक स्टेटमेंट या डेफिनेशन देना चाहूँ ब्लैक मैजिक का, तो ब्लैक मैजिक इज बेसिकली व्हाई द मैजिक इज ब्लैक इज बिकॉज इट इज बीन यूज फॉर ब्लैक पर्पस, टू लाइक हार्म जैसे कि समबडी. टू हार्म समबडी, मतलब जैसे कि आप झूठ बोल रहे हैं कि आप मैजिक एक किसी के कॉज के लिए कर रहे हैं, और उसका अंधा विश्वास ले रहे हो आप, और उसको एक झूठी तसल्ली दे रहे हो, झूठी होप दे रहे हो, और उनसे पैसे ऐंठ रहे हो। सो बेसिकली इफ इट्स बीन यूज्ड फॉर सम बैड पर्पस, इट्स बैड ब्लैक मैजिक सर। कैन आई हार्म समबडी सिटिंग समवेयर, सिटिंग इन माई रूम, कैन आई हार्म समबडी देयर? ऐसे तो कोई भी किसी का दुनिया में किसी कुछ भी कर देगा यार, सर ये तो और नॉर्मल ये इंसान भी कर क्या कुछ सकता है, सच्चाई है इसमें? हाँ, मतलब मैजिक ही किसी को हार्म कर सकता है, जरूरी नहीं है सर। आज एक आप फोन पे किसी को कुछ कह दे जो उनके दिल को दर्द दे दे या दिल को चोट पहुंचाए, तो भी सर आप हार्म कर सकते हैं। वो ठीक है, बट क्या वो मैजिक से पॉसिबल है? वो क्या कुछ ऐसा कुछ नहीं एविडेंस सर, है इसका नहीं, कि हाँ, मैंने तो आज तक ऐसा नहीं देखा है, मैंने सिर्फ सुना है, जिस दिन मैं शायद देख लूँ उस दिन मैं इस पे बिलीव कर लूँ, मुझे नहीं लगता, पर ऐसा हो सकता है कि आप अपने मैजिक से गुड. वहां किसी और दूर बैठे इंसान को हार्म कर सकते हैं। सो वन लर्निंग फ्रॉम योर स्टेटमेंट इज कि भाई के अगर नहीं देखा है तो जो तो खाली पीले में यकीन करके कोई फायदा नहीं है. कोई फायदा नहीं सर, सर का अपने इंडिया में सर, इसलिए तो सर जादूगरों का नाम बदनाम है, क्योंकि पीपल थिंक दैट वी डू काइंड ऑफ ब्लैक मैजिक एंड ऑल। आप बिलीव नहीं करेंगे, मैं एक शो पे था, और जनरली मतलब मैंने सिर्फ इस तरीके से एक कॉइन बाहर निकाला था, एंड आई जस्ट टुक द कॉइन, सो सर एनीवे, इतने में लोगों को लगा था कि आई डू अ ब्लैक मैजिक और समथिंग। सो काफी सर, इट्स इंडियन क्राउड जो हमारा है सर, हमारे देश का क्राउड है, वो थोड़ा सा डिफिकल्ट है हैंडल करना, क्योंकि यहाँ पे सर मैजिक को मैजिक की तरह नहीं देखा जाता है, दे बेसिकली सी मैजिक इन द मैनर कि या तो हम उसको पकड़े, या तो उसकी जड़ तक पहुंचे कि ये मैजिक नहीं हो सकता किस तरीके से हो रहा है, या तो फिर हम उनसे दूर भागे डर के, ये दो टाइप के किस्म के लोग ज्यादा देखने मिलते हैं सर हमें। अच्छा एक नाउ दिस क्वेश्चन इज रिलेटेड टू टू मूवीज, वन इज इल्यूजनिस्ट एंड अनदर इज द प्रेस्टीज. हैव यू वॉच जी दिस सर, मूवीज? यस बोथ ऑफ देम। तो मैजिक में इल्यूजनिस्ट, ये अ मैजिशियन, इज देयर अ डिफरेंस बिटवीन अ मैजिशियन एंड एन इल्यूजनिस्ट, और इट्स वन एंड द सेम? बेसिकली जहां तक सर मैंने डेफिनेशन पढ़ा है इल्यूजनिस्ट का, इल्यूजन्स क्या होता है सर, जो काफी यू एक अप्रिशिएट. इल्यूजन इज एवरीथिंग, मतलब जो आपके आंखों को धोखा देता हो, इट्स एन इल्यूजन। इल्यूजन कैन बी एनीथिंग, जैसे कि इल्यूजन क्या होता है मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि इफ आई हैव अ कार्ड ओवर हियर एंड इफ आई जस्ट शेक इट, इट बिकम्स अ टी बैग, सो इट्स अ इल्यूजन। वाह, सो ऑलराइट. इल्यूजनिस्ट और मैजिशियन मेरे हिसाब से ज्यादा अलग तो है नहीं सर। सो इट्स लाइक जस्ट टू टू नेम्स फॉर प्रोबब्ली द सेम थिंग, इज इट? But I think that what those guys did in that movie Prestige, that was a little bit too extreme, no? Sir, I cannot hear your voice. Wait a second. So, Jerry, can you hear me now? हाँ सर, बोल। So, Jerry,
Are you planning something of something that will blow people's mind? अभी आगे कुछ ऐसा आने वाला है जिसमें कि लोग something people have seen, either seen in movies or maybe not in even in movies also. ऐसा कुछ बड़ा कुछ ऐसा प्लान कुछ है ऐसा? बड़ा जैसे कि काफी सारी चीजें हैं एट द एंड ऑफ आवर कन्वर्सेशन टुडे हम आज एक ऐसा मैजिक करने वाले हैं जो मैं यहाँ बैठ के जितने भी हमारे व्यूअर्स हैं उनको दिखाने वाला हूँ एंड दैट विल अमेज देम. सो एक एक मैजिक मैं ऐसा प्रिपेयर करके आया हूँ आज जो हमारे एंड ऑफ द कन्वर्सेशन पे यूज होगा. अच्छा, तो अपनी इंडस्ट्री के कुछ जो दूसरे लोग जो एस्पायरिंग मैजिशियंस हैं, प्रोबली दे विल बी सम पीपल हु प्रोबली गेट इंस्पायर्ड बाय दिस डिस्कशन दैट वी आर हैविंग टुडे सिटिंग मे बी इन ईस्ट पार्ट ऑफ द ऑफ आवर कंट्री और द साउथ डाउन साउथ और नॉर्थ और द मिडल और सम मे बी सम समवेयर आउटसाइड द कंट्री एज वेल. सो व्हाट मैसेज वुड यू लाइक टू गिव टू देम? सॉरी सर मैं Aspiring. समझा नहीं सर आपने क्या कहा. एक सेकेंड सर एक सेकेंड सर I think Jerry is having some troubles again. Hi, Vanu. Hello, everyone. So let me say hello to everyone. Hello, Mitch. Yeah, so that is bad. Right. तो अभी जो aspiring magicians हैं, उनके लिए क्या मैसेज है आपका? सर काफी सारे नए नए मैजिशियंस आ रहे हैं और काफी अच्छा काम कर रहे हैं सर. इनफैक्ट मैं भी देख रहा हूँ कि दे आर रियली वर्किंग सो ग्रेटफुली एंड सो नाइसली कि आप बिलीव नहीं कर सकते. दे आर रियली वर्किंग हार्ड टू डू इट. मैं उनके लिए ये कहना चाहूंगा कि सर आपको जो भी मैजिशियंस नए आ रहे हैं मैं उनके लिए कहना कि होप नहीं. वो काफी लोग को मैंने देखा है जो होप छोड़ देते हैं बिकॉज मैजिक फील ऐसा है जहाँ फैमिली सपोर्ट नहीं करती है सर. दैट्स 100% श्योर नहीं करते हैं लिए इंडिया तो नहीं करती क्योंकि उनको अभी तक सर वो प्रॉपरली आइडिया आया ही नहीं है इंडियन इंडियन पेरेंट्स को कि मैजिक भी एक ऐसी चीज हो सकती है जो आगे बढ़ा सकती है आपको लाइफ में. सेकेंडली मैंने काफी न्यू कमर मैजिशियन को देखा है वो जल्दी से ये ले लेते हैं क्लासेस लेना चालू कर देते हैं या लोगों को मैजिक सिखाना चालू कर देते हैं. तो मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि ये ना करें बिकॉज मैजिक इज रियली अ वेरी सीक्रेट सोसाइटी. आप जितना उसको सीक्रेट रखेंगे उतना वो मैजिक का इम्पैक्ट आपको मिलेगा और आपके लिए ही डिफिकल्टीज कम होंगी. आजकल आप यूट्यूब पे भी जाके देखेंगे सर आप कोई भी मैजिक सर्च करेंगे आपको इस तरीके से मिलेगा. सो इट्स इट्स बिकमिंग इजी बिकॉज ऑफ मेनी. मैं सिर्फ न्यू कमर्स ही नहीं कहूंगा हमने तो काफी AXN पे देखा है था अनमार्क एडिशन एंड ऑन उन्होंने भी काफी चीजें रिवील की है. सो ये करने के लिए तो सर कोई भी कर सकता था तो ये न्यू कमर्स ही करे. पर मैंने जितने न्यू कमर्स को अभी देखा है दे आर टेकिंग लाइव सेशंस एंड ऑल. मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि बस आप वो ना करें बाकी तो सर दे आर डूइंग ग्रेट और होप्स ना छोड़ें. हाँ नहीं नहीं करेक्ट है. अगर कोई मैजिक हो रहा है उसका अगर वो एसेंस उसको दिखा दिया तो मजा खत्म हो गया ना यार. मजा खत्म हो गया सर एग्जैक्टली जैसे पर्पस एंटरटेनमेंट. एंटरटेनमेंट को खत्म कर दिया फिर तो. एंटरटेनमेंट खत्म कर दिया सर. और एंटरटेनमेंट अगर एक बार खत्म हो गया तो फिर लोगों के सामने आपकी इंपॉर्टेंस भी खत्म हो गई. इट्स सो सिंपल. करेक्ट राइट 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 सो ग्रेट. सो जेरी इट्स बीन ग्रेट. नाउ आई रियली कांट वेट टू सी योर मैजिक ट्रिक दैट यू आर टेलिंग मी अबाउट. ओके सो बेसिकली सर फॉर दिस मैजिक वी विल नॉमिनेट एनीबॉडी. जो भी हमें देख रहा है मैं उनसे पूछना चाहूंगा कि आप कोई भी जन आप आ सकते हैं. इज इट ओके इफ वी टेक वन मोर पर्सन लाइव राइट ओवर हियर? पार्थ गुप्ता. आई कैन सी पार्थ गुप्ता. कोई भी एक इंसान को आप रैंडमली जो भी आना चाहे एक जन कोई भी हमारे साथ लाइव आ सकता है. लाइव जी लाइव आई थिंक मनीषा. आई थिंक सर यहाँ पे पैनल पैनल भाई करके सर इज अ वेरी ग्रेट फोटोग्राफर. इन्होंने भेजा है नी करके पैनल शाह फोटोग्राफी ऑफिशियल जो है क्या हम इन्हें लाइव ले सकते हैं? पॉसिबल है? तो आई थिंक एनीबडी हु वांट्स टू ज्वाइन इन एनीबडी हु कैन जिसकी पहली रिक्वेस्ट आ जाएगी जिसकी पहली रिक्वेस्ट आ जाएगी उसी को मैं ऐड करेंगे जिसकी करेक्ट. जैनम दोषी आप फिर रिक्वेस्ट कीजिए ज्वाइन करने का.
जी आपको लाइव ज्वाइन करना पड़ेगा 2 मिनट के लिए, जो भी लाइव ज्वाइन करना चाहे। जयराम दोषी इज सेइंग दैट इज कमिंग. अभी अपने इसमें आई एम रियली नॉट श्योर कि अपने इस पे 2 से ज्यादा की परमिशन है. ठीक है, तो सर मैं आपको एक बात कहूंगा फिर, आप कोई मेरे नहीं, ऊपर डर हो यार. आपके साथ करते हैं, पर आपके साथ भी सर एक एक उसमें ट्विस्ट डालूंगा मैं। आप किसी भी एक कॉलर को कॉल लगाइए अपनी मर्जी से, आपके फैमिली मेंबर को जो मैजिक से बहुत ज्यादा एक्साइटेड होते हैं उनको कॉल कीजिए, और उनसे ये कि वो अपना फोन स्पीकर पे रखें, या आप मुझे उनका नंबर दीजिए, मैं उनको कॉल करता हूँ अपने मोबाइल से। सरप्राइज कॉल, एंड जस्ट सी सर क्या होता है, यू विल लव इट। सरप्राइज कॉल, आप किसको नॉमिनेट करना अच्छा चाहेंगे? मैं रुक जाओ, मैं नंबर बता रहा हूं. द नंबर इज 99580 37999. 3799। हम इनको कॉल कर रहे हैं, ये ऋतुराज खन्ना साहब हैं, ऋतुराज खन्ना जी को कॉल लगाओ. हेलो दूसरा खन्ना सर, ऋतुराज सर खन्ना एक्चुअली जी. प्रशांत दुबे जी ने आपको नॉमिनेट किया है यहाँ पे, एंड हाय यहाँ पे हम लोग लाइव है सर, रो. और हम लोग मैजिक कर रहे हैं। हाँ जी. सो सर, आपने कभी थ्रू मोबाइल मैजिक देखा है अपने लाइफ में कभी? थ्रू मोबाइल सर, थ्रू मोबाइल कभी नहीं देखा है? 1 मिनट, शायद प्रशांत दुबे जी अपना कनेक्शन, सर आप यू आर स्टिल कनेक्टेड प्रशांत सर? यस वेट अ सेकंड सर, आई आस्क प्रशांत सर। हेलो यस यस आई एम कैन आई कैन सी. आई कैन सी। तो सर मैं आपको आपका नाम पूरा पूछना चाहूंगा। ऋतुराज खन्ना जी. ऋतुराज खन्ना जी सर, आपको आपसे मैं पहले कभी नहीं मिला हूं, और ये कोई भी तरीके का सेटिंग नहीं है कि हाँ हम आपको चूज करने वाले थे ऐसा कुछ, ठीक है? आप थोड़ा सा जोर से बोलेंगे सर। नहीं, तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि सर आपने जनरली कभी मैजिक देखा है? बहुत बार बहुत बार देखा है, तो आपने कभी फोन पे तो मैजिक महसूस नहीं किया होगा, या आपके साथ हुआ नहीं होगा? मेरे शोज पे होता जी सर, मेरे शोज पे आते हैं मोबाइल शोज पे नहीं सर, आपने मोबाइल पे कभी मैजिक देखा है? पे देखा मैंने. मोबाइल पे कभी नहीं देखा? थोड़ा सा जोर से बोल पाएंगे सर तो बहुत अच्छा रहेगा। जोर से सर, नहीं देखा। सो बेसिकली सर, अगर मैं आपको कहूंगा कि आपने कभी पत्ते के लिए प्लेइंग कार्ड्स, हाँ तो इफ आई आस्क यू टू चूज एनी वन प्लेइंग कार्ड, कोई भी एक पत्ता आप चूज कीजिए, और मुझे बताइए कि आप कौन सा चूज कर रहे हैं। हाँ एस ऑफ हार्ट, मतलब आप इक्का चूज कर रहे हैं, वो भी दिल का। तो इक्का दिल का, मतलब आपने ये कुछ सोच के चूज किया, या आपने अपनी मर्जी से चूज कर लिया? नहीं आप चाहे तो चेंज कर सकते हैं। नहीं नहीं, आप चाहते ही नहीं, ठीक है। अगर मैं आपको कहूँ कि जितने भी लोग, आप लोग भी देख रहे हैं, और आपने भी कहा है कि आपने एस ऑफ हार्ट चूज किया, मतलब दिल का इक्का, अगर मैं आप लोगों को, जब हाँ आप ये लाइव जो है, लाइव से अगर आप बाहर निकलेंगे, मैं आप लोग को सिर्फ 2 मिनट का वक्त दूंगा। आप लोग को लाइव से बाहर निकलना है, इंस्टाग्राम पे जेरी मजिशियन के प्रोफाइल जाना है, वहां पे एक लिंक होगा सर, एक जेरी मजिशियन का एक लिंक होगा बायो में, वो बायो में जाना है सर आपको, और देखना है, और वो बायो जोर से पढ़ना है सर। ऋतुराज सर जी, आपको तो जोर से पढ़ना है जी। ट्रू कॉलर में इनका नाम डी इवेंट्स कर, क्यू इवेंट्स करके आ रहा है ये, क्यू इवेंट्स, क्यों क्यू इवेंट्स आपकी कंपनी का। इवेंट्स के, क्यों इवेंट्स के सीईओ हैं ऋतुराज जी. ये ट्रू कॉलर पे इनका नाम आ रहा है, बात है क्यों इवेंट्स भाई इंडिया की ओके। लीडिंग डेकोर कंपनी है. सर रितु सर जी, आप पहुंचे वहां पे बायो में? पर जेरी जी जी सर, पे जाऊं मैं.
जेरी मैजिशियन के प्रोफाइल में जाइए, उनके बायो में सर आपको एक लिंक दिखेगा, वो लिंक पे क्लिक कीजिए, उसको जोर से पढ़िए। जोर से पढ़ना है सर आपको एक बार पूरा लिंक जो दिए। सर जेरी मेडिसिन के लेफ्ट हैंड साइड पे सर आपको बायो दिखेगा सर प्रॉपरली। उस पर ये लिंक कौन सा है, टाइनी होस्ट वाला? हेलो, लिंक कौन सा है, टाइनी होस्ट वाला? हाँ टाइनी होस्ट वाला जो है सर, आप अगर उस पर क्लिक करेंगे लिंक पे, तो रितु सर ने कार्ड चूज किया था एस ऑफ हार्ट्स, वो कोई भी कार्ड चूज कर सकते थे, पर अगर आप उसको जोर से पढ़ पाएंगे प्रशांत सर, आप ही जोर से पढ़ लीजिए। ओह माय गॉड, दिस इज एस ऑफ हार्ट्स, द एस ऑफ हार्ट्स, एक बार पूरा लिंक जोर से पढ़िए। बीइंग एबल टू कंट्रोल समवन्स थॉट इज अ ग्रेट स्किल टू हैव, इफ यू आर रीडिंग दिस देन आई हैव प्रोबब्ली जस्ट मेट यू एंड आस्क्ड यू टू थिंक ऑफ अ कार्ड एट द मोमेंट यू प्रोबब्ली बिलीव दिस वाज योर ओन डिसीजन द कार्ड आई वाज होपिंग यू वुड थिंक ऑफ इज बिलो एस ऑफ हार्ट्स। ऋतुराज साहब, ऋतुराज साहब, ये तो सही में जादू कर दिया लड़के ने। कॉल कट हो गया था सर, पढ़ा आपने? मैंने पढ़ा, प्रशांत ने पढ़ के सुना दिया। प्रशांत वो कह रहा मैंने नहीं पढ़ा, प्रशांत भाई ने पढ़ के सुना दिया। सही में ये सब सही में लड़के ने जादू कर दिया ऋतुराज साहब। प्रशांत और मैं जितने सॉरी सर, यार जूम पे होते आप लोग? हेलो सर, हम लोग इंस्टाग्राम लाइव पे है, सो ओके ओके, यू हैव टू पीपल, दैट्स ग्रेट, दैट्स ग्रेट। थैंक यू सो वेरी मच सर फॉर ज्वाइनिंग एंड गिविंग योर प्रेशियस टाइम टू अस। थैंक यू सर, टेक केयर, बाय बाय। थैंक यू रितु सर। So, रितु सर, ऋतुराज सर जी को तो थोड़ा समझ में जो था बेचारे, वो जल्दी जल्दी में नहीं कर पाए, पर आई एम डैम श्योर जब वो बाद में देखेंगे उनको ये सब बात दिखेगा तब ही वुड बी शॉर्ट, बिकॉज वो उन्होंने अपनी मर्जी से चूज कहा था एंड दैट वाज नहीं, आई एम शॉर्ट टू, कैसे किया? सॉरी, टोटली मैजिक, आई एम शॉर्ट टू हाउ वी कैन कंट्रोल पीपल्स माइंड। Great, great, great. It's really amazing. It was really great discussion with you, Jerry. And I really wish that you come up with a great, so many innovative ideas. And I really wish ke aage tum itna achha karo, tumhare upar movie bane ek. Sir, wo to... Sir, har koi aage haan, kyunki kaam to bahut log kar rahe hain, lekin agar hum kar rahe hain, to phir kuch na kuch baat hona chahiye. कुछ ना कुछ बात होना चाहिए, कुछ तो अलग होना ही चाहिए ऑब्वियसली सर। करेक्ट करेक्ट करेक्ट, लीडर नहीं हुए तो फिर कोई बात नहीं है, वही है सर। काम तो दुनिया कर रही है। मैं आपके बारे में भी जानना चाहूंगा सर कि आपने इवेंट्स जो चालू किया, मतलब कैसे और कब से? इट्स अ वेरी मतलब बहुत सारे लोग ऐसे मिल जाएंगे जो कि ये कहेंगे हमने कॉलेज, जैसे तुमने भी किया कॉलेज के टाइम पे, तो मे बी आई एम ऑल्सो वन ऑफ दोज जिन्होंने की 2002 मेरे इंजीनियरिंग के फर्स्ट ईयर से ही मैं इवेंट्स में शुरू हो गया। तो द नेम ऑफ माई कॉलेज इज सोवासरिया इंजीनियरिंग कॉलेज, नाउ इट इज सोवासरिया ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन, इट इज ओन्ड बाई रूपा ओजरी जायंट्स एंड इट्स नियर जयपुर एंड बट उसके तो उसके फर्स्ट ईयर से ही मैं इवेंट्स वगैरह कर रहा हूँ मैं, और उसमें हम नेशनल लेवल के टेक्निकल फेस्टिवल्स वगैरह भी करते थे, तो बड़े इवेंट्स होते थे वहां पे। तो ऋतुराज साहब ने प्राजक्ता शुक्रे को आई थिंक इंटरव्यू किया है, तो प्राजक्ता शुक्रे हैज बीन टू आवर कॉलेज आल्सो, तो मैंने अपने सेलिब्रिटीज यूज्ड टू कम टू आवर कॉलेज, तो बड़े इवेंट्स हम करते थे, शुरुआत वहां से हुआ। फिर उसके बाद में देन आई हैड सम गुड मेंटोर्स लाइक अक्षय तिवानी सर, तो वो अक्षय तिवानी सर वॉज माई फर्स्ट मेंटोर एंड तो मेरी शुरुआत बहुत अच्छी हुई। He was very organized and putting it on paper. So that's where it started. Then I worked with many MNCs. There also I was into project management. So event management is project management. So we used to work some medium like to some very big projects. So very complicated projects where we used to work on US FDA systems. And US FDA systems are
वेरी कॉम्प्ली नॉट कॉम्प्लिकेटेड बट वेरी थॉरो एंड वेरी डिटेल्ड एंड इट इट सेज लाइक इफ इट इज नॉट ऑन पेपर इट्स नॉट डन एंड इट्स अ र्यूमर सो वी फॉलो दैट प्रिंसिपल टू टूडे एज वेल वी पुट एवरीथिंग ऑन पेपर so so we go into details we take every fine detail we break every activity into many small activities then we put it on paper so when one that, because it's the key matlab wo aapka key of working hai exactly so every activity whether it like hospitality will have its own fire then logistics will again it will have its own detailing Decor will again will have its own detailing where we work with our decor partners. जो आप कह रहे हैं जो detailing वाला सर ये तो हम artist लोगों का काम है मतलब whenever we go on stage we have to write the whole script and then we have to go. But if you are doing it at a very big scale like this sir then it is great and I really appreciate you for that. Really I really yes. appreciate you. So detailing of your part again is a part of that big fire. Yeah. yes. So exactly. So because we are managing the whole show. So entertainment, decor, food, venue, hospitality, logistics, everything. These are small parts. And now we have to put these small parts together and create one beautiful picture. That's and the job of which will be reminded for the whole lifetime of the clients. Yes. Ritura saab ko unka ace of hearts mil gaya. Mil gaya. Oh. उन्होंने लिख के भेजा थैंक यू सो वेरी मच सर ऋतुराज सर एंड आई होप सर आप लोगों को मजा आया हो मालिक देख के तो सुमित सर यहाँ सुमित पुरिया सो बेसिकली ये मुझे मैनेज कर रहा है ऋतुराज साहब बता दिया मैंने जेरी को नहीं से इज आल्सो सेइंग थैंक यू यस सो ग्रेट इट वाज ग्रेट टॉकिंग टू यू जेरी And my best wishes are with you. And again, this quarantunes. We are. I am Prashant Dubey from Elite Group, Elite Weddings India. Here at Quarantunes by Seven Entertainment in association with PokerBaji.com. And this was a great show. And I would really like to thank the hosts. And it was great conversing with Jerry Magician. And Jerry, my best wishes to you.